स्वागत है दोस्तों आपके अपने YouTube चैनल डिफेंस स्टडी 3.0 पे सभी शेरनियों को जय हिंद वंदे मातरम। तो दोस्तों बीएसएफ हेड कांस्टेबल में यदि आपने फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई किए हैं, यदि आप एग्ज़ाम देंगे, एग्ज़ाम के बाद आप लोगों का फिजिकल होगा और फिजिकल के बाद जो टाइपिंग टेस्ट होगा, इसके बारे में अभी तक आप लोगों को कोई नहीं बताया होगा कि टाइपिंग टेस्ट कैसे होगा। सभी ने बता दिया होगा कि 30 वर्ड पर मिनट होगा, 35 वर्ड पर मिनट होगा, हिंदी इंग्लिश में करना है। लेकिन क्या दोस्तों कितनी गलती माफ़ है ये कोई नहीं बताया होगा कि बीएसएफ हेड कांस्टेबल में यदि आप एग्ज़ाम में पास होते हो, क्योंकि हम एग्ज़ाम के लिए डेली रात 8 बजे क्लास चलाते हैं इसी चैनल पर बीएसएफ हेड कांस्टेबल के लिए। तो दोस्तों आज हम आप लोगों को इस वीडियो में टाइपिंग संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी देने जा रहे हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा बच्चे जो फेल होते हैं वह एग्ज़ाम पास कर लेते हैं, फिजिकल पास कर लेते हैं, लेकिन टाइपिंग में जाके फंस जाते हैं। तो दोस्तों क्या आप लोग हिंदी या इंग्लिश चूज कर सकते हो? कितने मिनट का टाइपिंग होगा, टाइपिंग में कितनी गलती माफ़ है, टाइपिंग करते समय कितनी गलती होने पर आपका टाइम आउट हो जाएगा, ये सारी जानकारी इस वीडियो में मिलती है। तो आप लोग चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस प्रकार की जानकारी आप लोगों को समय समय पर मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं नोटिस पे और बताते हैं सारी जानकारी। तो देख सकते हैं दोस्तों यही वो नोटिस है बीएसएफ हेड कांस्टेबल का, आप लोग देख लीजिए। यदि आपके पास भी नोटिस है तो हम बता देंगे कितने पेज नंबर में जाके आप लोगों को देखना है। देखिए 323 पोस्टों के लिए वैकेंसी है और समझिए सबसे अच्छा वैकेंसी है। इसमें आपको असिस्टेंट कमांडेंट बनने का सुनहरा अवसर मिलता है, प्रमोशन भी मिलता है। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले सिलेक्शन प्रोसेस। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर दिया गया है स्किल टेस्ट। यहाँ पर देख लीजिए हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल टाइपिंग टेस्ट, जिसमें 35 वर्ड पर मिनट आप लोगों को इंग्लिश में करना है और 30 वर्ड पर मिनट हिंदी में करना है। दोस्तों आप लोग इसमें से कोई भी चुन सकते हो, या तो हिंदी या तो इंग्लिश, जिसमें आपको टाइपिंग करने का मन हो आप वह फॉन्ट या सब्जेक्ट चुन सकते हो। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, पहले हम यहाँ पर ध्यान से पढ़ ले कि यहाँ पर देखिए यहाँ पर बता दिया गया है कि रिस्पेक्ट एवरेज ऑफ 5 की डिस्क्रिप्शन फॉर ईच वर्ड ऑन कंप्यूटर, टाइम अलाउड केवल 10 मिनट। कितना है दोस्तों? केवल 10 मिनट आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट होगा। अब चलिए कितनी गलती माफ़ है ये भी देख लीजिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर दिया गया है टाइपिंग टेस्ट फॉर हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल, हम आप लोगों को बता दिया। और यहाँ पर आप लोग देख लीजिए 10 मिनट, एवरेज 5 की ईच वर्ड। अब देखिए कैंडिडेट विल बी हैव टाइप द गिवन पास मैटर इन 10 मिनट। और यहाँ पर बता दिया गया है, यहाँ पर देख लीजिए, ध्यान से देख लीजिए, ऐसी जानकारी आप लोगों को कोई नहीं देगा। ध्यान से देख लीजिए मेरे दोस्तों, यहाँ पर बताया गया है कि 10 मिस्टेक कीजिएगा और उससे ज़्यादा जैसे ही मिस्टेक होगा तो आपका टाइम आउट हो जाएगा। यहाँ पर बता दिया गया है केवल 10 मिस्टेक कीजिएगा, आपका टाइम आउट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर 10 मिस्टेक आर अलाउड, मतलब 10 गलती माफ़ है। उससे ज़्यादा यदि आप कीजिएगा तो आपका यहाँ पर टोटल वर्ड स्टेप आउट हो जाएगा और आपका टाइम जो है वह ख़त्म हो जाएगा तुरंत। तो ये देखिए यहाँ पर बता दिया गया है, यहाँ पर भी देख लीजिए। थोड़ा मैं जूम करके दिखाता हूँ दोस्तों, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और डेली रात 8 बजे हम क्लास चलाते हैं। यहाँ पर देखिए बताया गया है कि टाइपिंग टेस्ट विल बी कंडक्ट ओनली कंप्यूटर विच विल बी अरेंज्ड ऑफ कंडक्ट बीएसएफ रिक्वायरमेंट सेंटर पर ही होगा और कैंडिडेट विल बी नॉट अलाउड यूज द पर्सनल कीबोर्ड माउस इट्स टाइपिंग स्पीड टेस्ट। समझ गए? आप लोग अपना पर्सनल कोई भी चीज़ यूज नहीं कर सकते हैं। और कहाँ पर आपका टाइपिंग टेस्ट होगा इसके लिए हमने वीडियो बना दिया है सेंटर का, तो जाके आप लोग चैनल पे देख लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद। जानकारी कैसी लगी हमें ज़रूर कॉमेंट करके बताइएगा, एक लाइक कर दीजिए।